difficulty using plural or past tense. This is again very unique. Plural, singular, difficulty. And this most of parents complain, lose skills once we had. Some skills, parents says 3 months back, he is very good writing, but now he is not interested in the writing language. So this is again very unique symptom, lose skills once he had in the past. Doesn't use me and you. Again, there is a confusion between me and you. And there is some speech related, language related problems. Either phonation problem and grammatical problem, language related problem. So now we are pulling from that terminology. In our country, there is a very strong social stigma. Parents explain the terminology varies. All terminology varies depending on the context. Who is the person diagnosed or assessed with their child? For example, in the medical field, there is two international criteria, DSM, Diagnostic Statistical Manual 5, and ICD-11. ICD, International Classification of Disease 11. So in the medical field, they call as a learning disorder. But important, we only see the symptom. On treat the symptom of the symptomatic treatment. We do not treat their cause of their problem. It's not easy. Because the reason of their problem is still difficult. So how we give a treatment for their cause. So only we give the symptomatic treatment. So it's called learning differences. Some says learning disorder, some says learning disability. All are same. So in the school system, in normal school system, 40% of children in all disabled, 40% of children in the research finding is a learning problem. And every class, 3 to 4 children in every class up to class 6, up to class 6, 3 to 4 students have a learning disorder, learning disability. This is daily. Last month, our team screened out the diagram of the school from LKD to 6, and roughly we find across 200 children. But at this point, we did not again stamp any children have any problem. Just we suspect if these children have not normally performed. This is the fact. So, understanding the situation, so these all cover in the learning disability. And in the learning disability course, uneven pattern of language development, motor development, academic, here is a disturbance in all kind of developmental milestones. Academical development milestones, we generally consider, my focus is every, most of the pediatrician or some highly professional consider the physical milestone, motor milestone. But if a child has a more than 6-7 milestones, they have a sensory milestone, physical milestone. That's why it's for hum log hidden disability bhi karte hain. Ye is not like a visual handicap, hearing handicap or physical disability, aisa nahi hai. ओवरऑल कुकर से बच्चे एकदम हेल्दी लगते हैं, डाइजेशन अच्छा है, विजुअल अच्छा है, सेंसरी सारे ऑर्गन्स अच्छे हैं, बट स्कूल में परफॉर्मेंस उनकी हो जाती है. पर मैक्सिमम पेरेंट्स थिंक कि स्लोली स्लोली आपको जब क्लास ऑफ फिफ्थ तक जाते जाते ये अचीव हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है. दिस इज द फैक्ट. कंपटीशन इतना ज़्यादा है कि अगर हमारे समय में होता तो वो भी जाता, लेकिन अब क्या है कि आपके दूसरे वाले बच्चे इतने हाईली कॉम्पिटिटिव हैं कि उनके आगे आपका नॉर्मल बच्चा भी पीछे हो जाएगा. अगर उसमें इशू हुआ तब तो वो गैप होगा उसका, ये
nearby to that data. Learning disability is not an indicator of lower intelligence. किसी व्यक्ति की इसकी इंटेलिजेंसी से कोई इशू नहीं है, इसकी ये मेंटली हैंडीकैप, मेंटली रिटार्डेशन का कोई इसमें इशू नहीं है। दिस आर द सम रीजन, दिस इज मे बी दिस इज द रीजन फॉर लर्निंग डिसेबिलिटी। जन्म से पहले भी हो सकता है, जन्म के समय कुछ चेंजेस हो सकती है, जन्म के बाद भी हो सकती है, मे बी आफ्टर बर्थ कुछ बार आया बच्चों को कोई इन्फेक्शन हुआ और बिल्कुल कम होम इन्वायरमेंट के कारण उनकी साइकोलॉजिकल अगर डिस्टर्बेंस होती है वो भी ज़्यादा अफेक्ट करती है उनकी लर्निंग। तो बहुत सारे रीज़न हैं और रीज़न ये पता करना, रीज़न को डिटेक्ट करना इज नॉट आवर प्रायोरिटी और नॉट द प्रायोरिटी ऑफ द स्टूडेंट। हमारी प्रायोरिटी है उससे उनकी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा उनकी प्रोवाइडेड असिस्टेंस। These are the common term used होते हैं learning disability के लिए। बहुत सारे teachers का एक complaint है, blackboard से copy करने की problem होती है। वो कुछ student को हर class में एक student को teachers अपने पास बुला कर रखना पड़ता है, ये पीछे रहने पर copy नहीं करता है। तो this may be this is the problem. After complete assessment, इसी को ये प्रॉब्लम होती है मैथमेटिकल कैलकुलेशन, सब्सट्रैक्शन, एडिशंस। तो एक बहुत कॉमन एक हमारा कंसेप्ट है कि मैथमेटिक्स में वो बहुत वीक है। बहुत वीक में भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि फेल कर जाए वो सब्जेक्ट में। अगर वो मैथमेटिक्स में फेल कर रहा है तो मे भी इससे थोड़ा बहुत वीक है, एटलीस्ट पास करना चाहिए। बट अगेन इट विल बी डिपेंड ऑन आफ्टर द कंप्लीट असेसमेंट ऑफ टीम। ये टीम में एक साइकोलॉजिस्ट की बहुत इंपॉर्टेंस है, एक डाइटिशियन की इंपॉर्टेंस है, रेफर एजुकेटर, फिजियोथेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट। तो ये भी वो सभी हैं कैरेक्टर्स हैं। बस समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एलडी अगर एक एलडी प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, एकेडमिक प्रॉब्लम वीक होती है टू टू सम अदर रीजन, उसके बाद उनकी प्रॉब्लम अगर वो क्लास में जैसे ही वो क्लास में पीछे होते हैं एकेडमिकली अगर स्लो हो जाते हैं या फिर वो ईयर गैप अगर हो गए उसके बाद उनमें फिर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाते हैं। मे बी एंग्जाइटी हो सकता है, किसी तरह की कोई डिप्रेशन, माइंड केस ऑफ डिप्रेशन हो सकती है, पीयर्स रिलेशन के साथ और फैमिली के साथ भी उनकी। तो ये एक रूट कॉज होता है स्टार्टिंग होते होते और प्रॉब्लम आगे चलकर आपको साइकोलॉजिकल और सोशल प्रॉब्लम भी क्रिएट हो जाते हैं, मे बी बिहेवियर प्रॉब्लम। ये एक मैंने दो तीन सैंपल रखे हैं, जैसे कुछ बच्चों की हैंडराइटिंग बहुत कॉमन है, ये बहुत हैंडराइटिंग इसलिए ऐसा एटलीस्ट 4 ईयर तक एज में 4 to 5 ईयर्स 4 ईयर्स तक में अगर हैंडराइटिंग इशू आ रही है तो मे बी इट्स नीड ए कंप्लीट इवैल्यूएशन। ये एक तरह की हैंडराइटिंग है, वो कभी अल्फाबेट को कैप्स और स्मॉल लेटर की कविता सुंदर हो सकती है। किसी कोई कोई स्टूडेंट जो होते हैं ये काफ़ी प्रेशर के साथ वो पेन को पकड़ते हैं, कुछ काफ़ी ईजी मीन्स काफ़ी हल्के से वो पकड़ते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ये भी एक राइटिंग पैटर्न है, ये सब हमारे कंट्री की राइटिंग पैटर्न है ये। अब नेक्स्ट ये डिफिकल्टी टेकिंग नोट्स, ये पहले भी बताऊँ पुअर हैंड राइटिंग, स्कूल वर्क कंप्लीट नहीं करना, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म मेमोरी और एक्सपेक्टेशन अकॉर्डिंग टू पेरेंट्स एंड टीचर एक्सपेक्टेशन को कंप्लीट नहीं करना, ये दिस इज द अगेन सेंसरी रिलेटेड प्रॉब्लम। मीन्स ऐसा लगेगा वो सुन रहा है बट वो रिप्लाई नहीं दे रहा है, तो दिस इज अ सेंसरी प्रॉब्लम, मे बी इट्स काइंड ऑफ ऑटिस्टिक, माइल्ड ऑटिस्टिक केस। देख रहा है पर ऐसा आपको बिहेव करेगा कि उसने देख के भी अनदेखा किया, ऐसा लगेगा कि वो आपको आपके लोकल एनवायरमेंट में आपके आस